तो नमस्कार दोस्तों। और आज हम करने वाले हैं 70 kVAR एपीएफसी का टर्मिनेशन। ये 70 kVAR एपीएफसी पैनल है, 200 एम्पियर लोड कैपेसिटी है। ये कुछ इस तरीके से ये पैनल है। ये इसका मेन इनकमर है और नीचे आप लोगों को दिखाते हैं। इस वाले बुश बार में हमको टर्मिनेशन करना है। हमने होल पहले से कर लिया है केबल डालने के लिए। और दूसरा वाला जो पैनल है, जो मेन पैनल है, ये बगल में है। तो आउट गोइंग इधर से है, इनकमिंग एंड आउट गोइंग ये दिख रहा होगा आप लोगों को। इसका बैक साइड आप लोगों को दिखाते हैं। इसका बैक साइड ये है। इधर भी हमने होल पहले से कर लिया है। और ये वाला जो बुश बार आप लोगों को दिख रहा है, इसमें हम टर्मिनेशन करने वाले हैं। इसमें टोटल 2 केबल आएगा। कैपेसिटी के हिसाब से हमने 50 स्क्वायर mm का 2 केबल लिया है। ये है केबल का बंडल 50 स्क्वायर mm 3.5 कोर, जो कि 2 रन डालना है। तो चलिए डालते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं आगे का स्टेप। दोस्तों, हमने केबल के बंडल को 2 टुकड़ों में भाग कर दिया है और ये 2 टुकड़ा हो चुका है। अभी इसमें हम ग्लैंड भरने वाले हैं। ये है 28 mm का ग्लैंड। आप लोगों को दिखाते हैं नज़दीक ला करके। ये आप लोगों को दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है 28 mm का। निकल कोटिंग है, इसके ऊपर चढ़ा हुआ है। ब्रास का ग्लैंड है जे 28 mm का। तो चलिए चलते हैं और आप लोगों को भर के दिखाते हैं। दोस्तों, ग्लैंड भरने से पहले क्या है कि हमें माप लेना होता है। अभी हम केबल नहीं डाले हैं, आप लोगों को दिखाने के लिए कि ग्लैंड कैसे भरा जाता है। और इसके बाद में हम टर्मिनेशन करके दिखाएंगे आप लोगों को। तो पहले हम माप ले लेते हैं कि कितना साइज़ में हमको ग्लैंड भरना है, नहीं तो गलती हो जाएगा तो फिर बाद में केबल ख़राब हो जाता है। तो ये है ग्लैंड प्लेट और यहाँ से माप करेंगे। तो बुश बार से हमें कम लमसम 200 mm एक्स्ट्रा लेना होता है। साइज़ के अकॉर्डिंग ही हमें लेना होता है, तो हम उस हिसाब से हमने ले लिया है 600 mm। तो चलिए चलते हैं और अब कटिंग करते हैं केबल। ये हमने यहाँ से ले लिया है, यहाँ तक ये 600 mm है। तो हम यहाँ से इसको ऊपर का भाग जो है, इसके ऊपर का इंसुलेशन हटाएंगे। तो ये है मिनी हेक्सो। इसकी मदद से हम ऊपर का भाग, ये वाला जो इंसुलेशन है पीवीसी, इसको हटाएंगे। और प्लस इसको चलाने से क्या है कि अंदर का जो आर्मर होता है वो भी कट हो जाता है। उसको उतारने में हमें बहुत आसानी होती है। ये कट हो चुका है। अभी इस पीवीसी को उतारने के लिए हमने इस तरीके का चाकू का इस्तेमाल किया है, जो हमने खुद इसको तैयार किया है देसी तरीके से। तो कुछ इस तरीके से हम कट करेंगे। ये हमारा पीवीसी इंसुलेशन उतर गया और ये है आर्मर। कुछ इस तरीके से निकल जा रहा है आराम से। ये हमारा आर्मर निकल चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब ग्लैंड भरने का काम अपना शुरू करते हैं। तो पहले हम डालेंगे ये वाला भाग।
और उसके बाद डालेंगे इसके अंदर वाला भाग, जिसके ऊपर हम आर्मर चढ़ाने वाले हैं। और अब इसको हम मापेंगे इसके साइज के हिसाब से, जितना हमें मोड़ना होगा। तो इसके साइज के हिसाब से हमने माप ले लिया है। अब हम इसका पीवीसी उतारेंगे मोड़ने के लिए आर्मर को। ये इतना टुकड़ा निकाल दिया और अब कुछ इस तरीके से ले लेंगे। और इसके साइज के अकॉर्डिंग ही हमें इसको मोड़ना है। कुछ इस तरीके से। ये एक एक करके सभी को हम मोड़ लेंगे इस तरीके से। दोस्तों हमने चारों तरफ से इसको मोड़ लिया है और अब ये कड़ा चढ़ाएंगे, ये वाला कड़ा इसके ऊपर। ये कुछ इस तरीके से चढ़ेगा, ये चढ़ गया है। अब ये वाले भाग को ले आएंगे। अब ये लास्ट वाला भाग है ऊपर वाला। ये हमने यहाँ पर ला दिया है और अब कुछ इस तरीके से हमें इसको टाइट करना होगा। कुछ इस तरीके से टाइट हो जाएगा और इसको फुल टाइट करने के लिए हमने ये मंकी प्लायर का इस्तेमाल लिया है। ये तो कुछ इस तरीके से टाइट होगा। अब ये वाले चेक नट को खोल लेते हैं अंदर ग्लैंड प्लेट पे लगाने के लिए। ये हमारा ग्लैंड भरकर रेडी हो चुका है, आप लोग देख रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम केबल डालना शुरू करते हैं और उसके बाद में आप लोगों को हम टर्मिनेशन करना सिखाते हैं, कैसे टर्मिनेशन किया जाता है। चलिए दोस्तों, हम अब डालना शुरू करते हैं। ये है केबल, पहला केबल है। बाहर से वो मैं कट कर दूंगा, वो कट कर दूंगा मैं तुम जो भी मर्जी वो बोलो, इधर कुछ नहीं फर्क पड़ने वाला। अर्जुन, ये दूसरा वाला पकड़ ले, दूसरा को वाला पकड़ के साथ ही ले पकड़, दूसरा को वाला वजह कही ले, ठीक बाटा। तो दोनों एक बार चकनटवा लगा दे हम ना। चल डाल।
हाँ देव, और ला ला ला। आ गया, पकड़ कर रखा ऐसे ही। अब दूसरा वाला। डाउन करो, डाउन करो, डाल डाल। हाँ रोक कर रख। कैमरा कौन सा है? मोबाइल का? हाँ मोबाइल का ये वो नहीं है। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि टर्मिनेशन करने में टाइम लगता है, लेकिन आप लोगों का कम टाइम लगे इसलिए वीडियो को कहीं कहीं पर हम फास्ट कर देंगे ताकि आप लोगों को जल्दी समझ में आ जाए। दोस्तों हमने ये केबल डाल दिया है, दोनों केबल पड़ चुका है, और चलिए अब टर्मिनेशन शुरू करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं किस तरीके से हम टर्मिनेशन करते हैं। तो पहले हम इसके इंसुलेशन को छीलेंगे और हमने लग लिया है इस केबल के साइज के अकॉर्डिंग के हिसाब से। ये न्यूट्रल का है और ये फेज का है, एल्युमिनियम लक है। इसके साइज के हिसाब से हम इतना कट करेंगे। और इसको छीलने से पहले हम प्लायर से दबा करके गोल कर लेंगे। ताकि हमारा लक के अंदर आसानी से जा सके। ये जो हमारा लक है ये चले गया है, आप लोगों को दिख रहा होगा। अब इससे हम क्रिम्प करेंगे। यह क्रिम्पिंग टूल हमने इस लक के हिसाब से गोटी डाल दिया है इसके अंदर। तो पहला केबल हमारा लक होकर के रेडी हो गया है। अब इसको हम इंसुलेशन टेप लगाएंगे ब्लैक वाला। ये न्यूट्रल वाला केबल हमने रेडी कर दिया है लक मार करके। अब हम इसको नट बोल्टिंग करेंगे इस वाले केबल को। अब बारी है रेड वाले की, तो हम इसको शुरू करते हैं। ठीक उसी प्रकार से इस वाले केबल को भी हम दबा करके गोल कर लेंगे आगे वाला जो हिस्सा है, ताकि लक के अंदर ये गोल हो चुका है।
लग के अंदर जाने के लिए। तो हम साइज लेंगे इस तरीके से। अब न्यूट्रल वाला जो गोटी सेट किया था हमने, इसको निकाल लेंगे क्योंकि इसका भी ज़रूरत नहीं है। अब हमें है दूसरा वाला गोटी का ज़रूरत, क्योंकि ये 50 का गोटी है। आप लोग दिख रहा होगा, इसमें उल्टा दिख रहा है, और वो वाला 25 का था जो पहले हमने लगाया था। ठीक उसी प्रकार से ही इस वाले को भी हम क्रिम्पिंग कर लेते हैं। ये वाला भी हमारा रेडी हो चुका है। अब इस वाले पर भी हम इंसुलेशन लगाएंगे, इंसुलेशन टेप। ठीक उसी प्रकार से इसको भी हम टर्मिनेशन कर लेंगे। ये नट बोल्टिंग हो गया इसका भी, रेड वाले का। अब बारी है येलो वाले का। अब येलो वाले का बारी है। अब इसको भी रेड वाले के जैसे ही, यानी रेड वाला केबल के जैसे ही इसको भी हम क्रिम्पिंग कर लेते हैं। अब इस पर भी हम इंसुलेशन टेप लगाएंगे। और इसको भी अब नट बोल्टिंग करना शुरू कर देते हैं। कुछ ऐसे घुमा करके ले आते हैं इधर से।
अब ये ब्लू वाले की बारी है। ये ब्लू वाला जो केबल इसका बारी है। अब इसको भी ठीक उसी प्रकार से करते हैं। दोस्तों ये वाला भी हमारा क्रैम्पिंग करके रेडी हो गया है। अब इस पर भी हम इंसुलेशन टेप लगाते हैं। दोस्तों पहले वाले केबल का आप लोग दिखाते हैं। ये पहले वाले केबल का हमने टर्मिनेशन कर दिया है। अब दूसरे वाले का भी करके आप लोगों को दिखाते हैं। दोस्तों हमारा दोनों केबलों का टर्मिनेशन पूरा हो गया है, ये आप लोग देख रहे होंगे। और हमने ये केबल इसलिए ऐसे मोड़ रखा है क्योंकि केबल एक्स्ट्रा है, और केबल एक्स्ट्रा ही रखना पड़ता है क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में केबल लोड की वजह से जल जाए। और ख़ास करके जलता है जो लग यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है, जो जितना भी लग है यहीं से जलता है। तो काट करके फिर से केबल को टर्मिनेशन कर दिया जाता है केबल एक्स्ट्रा रहने पर। तो क्या है कि हमें दूसरा अलग से केबल नहीं डालना पड़ता है, तो केबल बर्बाद होने से बच जाता है। चलिए अब आगे का जो दूसरे वाले फीडर में जो टर्मिनेशन करना है वो भी करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों इस वाले फीडर का पहला वाला केबल टर्मिनेशन हो गया है, और अभी ये वाला केबल बाकी है टर्मिनेशन करने के लिए। तो इसको भी करते हैं और ड्रेसिंग करके आप लोगों को दिखाते हैं। दोस्तों हमने ये वाला भी केबल टर्मिनेशन कर दिया है, आप लोगों को दिख रहा होगा। अच्छे तरीके से ड्रेसिंग भी कर दिया है। दोस्तों हमारा काम पूरा हो गया है। आप लोगों ने देखा कि हम किस तरीके से काम करते हैं पर डे। तो हमारे काम के लिए एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए जो इलेक्ट्रीशियन काम करते हैं, ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके किस तरीके से टर्मिनेशन किया जाता है। जबकि नए लोगों को अभी मालूम नहीं रहता कि किस तरीके से टर्मिनेशन किया जाता है बड़े बड़े केबलों का और इंडस्ट्रियल एरिया में जो भी काम होता है। तो अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। आप लोग अपना ख्याल रखिए।